Hey guys, this is Aryan Raj Singh. I'm a 3rd MBBS student at All India Institute of Medical Science, New Delhi. I secured AIR 11 in AIIMS and AIR 9 in NEET. My percentage in CBSE boards was 96.2% and a humble KVPI and NTSC scholar. Guys, through with this video on NEET Sapiens channel by Unacademy, I wish to share my secrets that helped me secure 340 marks plus in biology. So guys, first of all, we'll be talking about why should you study biology more and give it more priority. Like, studying biology more doesn't mean that you have to completely ignore physics and chemistry. What I mean to say is that you have to devote more time to biology. If it is weak, if it is your strong point, then you can certainly devote less time to it, but please do not ignore it thinking that it is a subject to mug up, and physics and chemistry more important, and it is more enthralling to solve physics and chemistry. I know that it is more stimulating to solve physics and chemistry questions because they are numerical in nature. You like it more, although few people abstain from solving physics, which is completely wrong. But in this video, I will be completely talking about how can you secure 340 plus marks out of 360 in your this year NEET biology paper. So guys, first of all, physics and chemistry. Now see, physics and chemistry combined has 360 marks weightage in your paper out of 720, and biology alone has 360 marks weightage. For biology, you study what? Only NCERT biology 11th book and NCERT biology 12th book. These are only two books that you need to study. Okay, and the content is limited and it is asked from the NCERT itself. But if you see in physics, you have two books, right? In 11th you have two books, in 12th you have two books, that is four books. And in chemistry also you have got two books, volume 1 and 2, right? And the same goes for class 12th chemistry. So you see, and the content is also not limited. In the physical chemistry, there can be any sort of question you can be asked, right? In physics, you can be asked for any sort of question. So the time that you are devoting, it is distributed, right? There in physics and chemistry, the time is not giving you back the score as much as needed, right? The scores that you deserve. But in biology, अगर आपने पढ़ा है अच्छे से, आपने रटा है अच्छे से, वो examples आते हैं, तो आपका marks कहीं नहीं जा रहा. And also in physics and chemistry, if you see, अगर organic chemistry है, physical chemistry है, and in physics, आपका एक question में आपको कितना समय लगता है? आप बताओ, आराम से. आपको पता चलेगा, आप realize करोगे कि एक question में आपको कम से कम 2 मिनट 2.5 मिनट लग जाते हैं फिजिक्स से सवाल में, न्यूमेरिकल बेस्ड होता है, राइट? पर बायोलॉजी में आपको क्या है, आप 1 मिनट में 4-5 क्वेश्चन कर सकते हो, आपको धराधर अगर आ रहा है तो. तो यही पर्पस है मेरा कहने का कि आप बायोलॉजी पे ज़्यादा स्ट्रेस करो, उसको इग्नोर मत करो. उसमें कम से कम आप 330-340 प्लस का तो टारगेट सेट करके रखो. मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर करके रखा है, बाय द वे मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है आर्यन राज सिंह एम्स दिल्ली, ठीक है? एंड उस पर मैंने शेयर कर रखा है कैसे आप 340 प्लस भी सिक्योर कर सकते हो, 360 आउट ऑफ 360 तक आप पहुंच सकते हो बायोलॉजी में, एम कर सकते हो. कि अब नीट का पेपर आ गया है, ठीक है? बहुत ही एनसीईआरटी बेस्ड पूछा जा रहा है. 85 प्लस क्वेश्चन आउट ऑफ 90 आपके एनसीईआरटी से बाहर नहीं जा रहे हैं, ठीक है? तो सिर्फ 3-4 क्वेश्चन बाहर से आते हैं, वो भी आपके कवर हो जाएंगे, जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर करके रखा है. सो गाइस, और बात करें तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है क्या, कि बायोलॉजी में आपको सबसे पहले ना अपना बेस क्रिएट करना है. हम लोग पिरामिड स्कीम फॉलो करेंगे टू अचीव दैट 340 प्लस मार्क्स. फाउंडेशन आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक? और उसके बाद आपका एक मिडिल जोन आता है, जो थोड़े टफ टॉपिक्स होते हैं, जो आपको इजिली मार्क्स नहीं सिक्योर करने देंगे, पर आपको अगर रट लोगे तो आप ना पिरामिड का मिडिल जोन मतलब आप सिक्योर कर लोगे. और फिर आपका जो पिरामिड का पीक आता है, वो जो पीक है पिरामिड का ट्रायंगुलर पीक, उसमें आपके हाई यील्डिंग टॉपिक्स आते हैं. हाई यील्डिंग टॉपिक्स इन द सेंस, मैं वो नहीं कह रहा हूँ कि आप कम पढ़ के ज़्यादा ले आओगे, पर वो टॉपिक्स हैं जो आपके एक्स्ट्रा एज हैं, वो आपको ज़्यादा बाकियों से एक्स्ट्रा एज देंगे, बाकियों से आपका ज़्यादा नंबर लाने में आपको हेल्प करने वाले हैं. तो आपको बेसिकली क्या करना है, जितने भी आपके टॉपिक्स हैं एनसीईआरटी बायोलॉजी के, उनको आपको अच्छे से पढ़ना है. चप्पा चप्पा आपको हर एक चैप्टर का याद होना चाहिए. अंडरलाइन करो, हाईलाइट करके अभी से रखो. जैसे जैसे आपके टेस्ट सीरीज़ आते जा रहे हैं, जो जो क्वेश्चन आपके मिस हो रहे हैं टेस्ट सीरीज़ में, ठीक है, उसको आप एनसीईआरटी के मार्जिन में रख लो. देखिए यार, एनसीईआरटी की मार्जिन अगर बायोलॉजी में आपकी खाली है, तो आपने पढ़ाई अच्छे से नहीं किया. बुक आपकी अगर रंग बिरंगी नहीं हो गई है ना,
दो तीन तरह के हाइलाइटर से और पेन से, ठीक है, तो आपने एनसीईआरटी अच्छे से नहीं पढ़ रखी है, ठीक है। तो आपको यू हैव टू मेक श्योर कि आप एक एक लाइन अच्छे से पढ़ रहे हो, सोचते हुए कि यार किस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं उनसे। एट द सेम टाइम आपको जो आपके यू नो समरीज दे रखे हैं आपको उसको भी अच्छे से पढ़ना होता है, उसको इग्नोर नहीं करना होता है। यूनिट के बिगनिंग में जो ऑथर का डिस्क्रिप्शन दिया रहता है वो भी आपको पढ़ना होता है। तीसरी चीज़, आपको जितने भी आपके ग्राफ्स दे रखे हैं उसको अच्छे से स्टडी करना है, उसकी वैल्यूज है तो आपको याद करनी है स्पेशली इकोलॉजी में। एंड देन यू हैव डाइग्राम्स, ठीक है, उसको भी आपको अच्छे से यू नो एकदम याद होना चाहिए। उसका डिस्क्रिप्शन भी डायग्राम का जरूर पढ़ लो, कौन सी लेबलिंग कौन सी है, क्योंकि उस पर डायरेक्ट डायग्रामेटिक क्वेश्चंस आते हैं। आप अपने टेस्ट सीरीज भी अटेम्प्ट करते होगे तो आपको मिलेंगे उस टाइप के क्वेश्चन। तो प्रायोरिटी के साथ आपको पढ़ाई करनी, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना जिनका वेटेज ज़्यादा है, जो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे, अपने इंस्टाग्राम पे आर्यन राज सिंह के नाम से जो मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल है उस पे मैं शेयर करके रखा हूँ किस टॉपिक का वेटेज ज़्यादा है, ठीक है। तो उस टॉपिक को आपको पहले कवर करना है, ज़्यादा बार कवर करना है देन जो टॉपिक जो यू नो जिससे कम सवाल आ रहे हैं, तो आपका बेस क्लियर होगा। उसके बाद जिस टॉपिक से कम सवाल आ रहे हैं उससे आपका यू नो मिडिल जोन जो पिरामिड का क्लियर होगा। फिर एंड में जो एक्स्ट्रा जो टॉपिक्स मैंने शेयर करके रखे ना उसको आई एक्सपेक्ट दैट आप बाहर से पढ़ो, तब आप डेफिनेटली 350 तक पहुंच जाओगे। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैं बताऊँ अपनी नीट के पेपर में 330 तो आराम से सिक्योर कर रहा था, पर चार ऐसे क्वेश्चन थे जो मैंने साइड बुक्स पढ़ रखी थी उसके वजह से मेरे को काफ़ी हेल्प हुआ। तो ये थी पूरी स्ट्रैटेजी यार बायोलॉजी में 340 प्लस सिक्योर करने की, ठीक है गाइज। एंड गाइज बाय द वे अनअकैडमी पे इफ़ यू वांट टू स्टडी लाइफ, ठीक, अनअकैडमी प्लस कोर्स आप ज्वाइन करना चाहते हैं, यू कैन अफोर्ड इट, देन डेफिनेटली गो फॉर इट। बहुत ही यूजफुल है, अमेजिंग टीचर्स का पैनल है आपके पास पढ़ाने को, ठीक है। यू फाइंड डीसी पांडे सर देयर, अमित सर देयर, डॉक्टर एसके सिंह देयर, देयर सो मेनी यू नो वर्टिक्स ऑफ टीचर्स देयर इन देयर फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशंस, राइट। एंड यू कैन यूज माय कूपन कोड यार विल बी मेंशनड इन द डिस्क्रिप्शन फॉर अ हम्बल 10% डिस्काउंट। थैंक यू सो मच गाइज, कीप हसलिंग एंड आई विल बी अपलोडिंग मोर वीडियोज ऑन नीट, हाउ टू स्कोर मोर मार्क्स इन फिजिक्स केमिस्ट्री एंड ऑल्सो ऑन पेपर अटेम्पिंग स्ट्रैटेजी एंड ऑल्सो हाउ टू रिवाइज द पेपर आफ्टर, हाउ टू यू नो पोस्टमार्टम द पेपर आफ्टर यू हैव अटेम्प्टेड एंड यू हैव डन द टेस्ट एनालिसिस एंड टेस्ट अटेम्प्टिंग।